बंधुगण एबे ऋतु परिवर्तन समय ग्रीष्म जाई वर्षा ऋतु आसलाणी। एही ऋतु परिवर्तन रे साधारणतः थंडा सर्दी काश कफ हेबार लक्षण मान देखा जाए। एही सब रोग मुक्ति पाइबा पई आज जानिबा एपरि गोटे काढ़ा जहाँ आपण घरे बहुत सहज बनाई पारिबे, जहाँ पीवा द्वारा मात्र 2 ରୁ 3 दिन मध्य शरीर पूरा परिष्कार होई थंडा कफ काश सर्दी और थंडा जनित हेउଥିବା मुंड बथा सबू दूर होइजिवो। थंडार प्रकोप कमी जाई शरीर पूरा हल्का लागिवो। बंधुगण आउ डेरी न करी एही काढ़ा किपरि बनेबे चलंतु जानि नवा। प्रथम एक पात्र रे 2 ग्लास पानी नहीं सेथिरे जीरा 1 चामच करा होइथिबा अदारू 1 चामच 10-15 टी तुलसी पत्र ए सबू मिश्रित पानी को भल भाव रे फुटाई नेबे। जेतोळे फुटी 2 ग्लास पानी रो 1 ग्लास रही जीवो तेबे एही काढ़ा को भल भाव रे छानी नेबे एवं एथिरे अल्प महू मिसाई अल्प अल्प करी पीबे। यह आपण दिन को 2 थर पीबे। जदि अधिक थंडा सर्दी अछि यह दिन को 3 थर मध्य पी पारिबे। एही काढ़ा को 2 ରୁ 3 दिन पीवा मात्रे ही आपण शरीर भेदी जाइथिबा थंडा संपूर्ण रूपे कमी जिवो। यह द्वारा छाती रे जमा होइथिबा कफ मध्य बाहरी जिवो एवं निश्वास प्रश्वास मध्य सामान्य होई जिवो। पूरा शरीर थंडा कवळରୁ मुक्ति पाई जिवो।